नोवल कोरोना वायरस दहशत का दूसरा नाम बन चुका है। तो चलिए पहले ये जान लीजिए कि ये नोवल कोरोना वायरस क्या है, ये इतना खतरनाक क्यों है, क्या इसका कोई इलाज है और क्यों बढ़ रहा है मौत का आंकड़ा। नोवल कोरोना वायरस की पहचान पहली बार दिसंबर 2019 को चीन में हुई थी। चीन के वुहान शहर में जंगली जानवरों की मीट मार्केट में सांप या चमगादड़ के संपर्क से यह वायरस इंसान में आया था। मगर अब यह वायरस एक इंसान से दूसरे इंसान में तेजी से फैल रहा है। इसके शुरुआती लक्षण फ्लू जैसे होते हैं, यानी जुकाम की तरह। नाक बहना, नाक में जलन होना, बार बार छींक आना, गले में दर्द, गले में जलन या चुभन महसूस होना, खांसी आना, सरदर्द और बुखार हो जाना। फिर तकलीफ बढ़ने लगती है, सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है। इसके बाद ये लक्षण निमोनिया में बदल जाते हैं। इसके साथ ही बॉडी ऑर्गन्स फेल होने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसके बाद की स्थिति और भी गंभीर हो जाती है। फेफड़ों में तेज इन्फेक्शन, निमोनिया, सांस लेने में भारी दिक्कत से हालात और भी बदतर हो जाते हैं। सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है और बॉडी ऑर्गन्स के सही से काम ना करने की वजह से मौत भी हो सकती है। कोरोना वायरस का असर उन लोगों पर जल्दी होता है जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर है। इसके अलावा बच्चे और वृद्ध लोग भी आसानी से इस वायरस से संक्रमित हो जाते हैं। साथ ही यह उन लोगों के लिए भी बड़ा खतरा है जिन्हें पहले से ही कोई बीमारी है, जैसे डायबिटीज या हार्ट डिसीज। इन लोगों को कोरोना वायरस से काफी रिस्क है। ये उन लोगों की स्थिति और भी खराब कर सकता है। ये जान लीजिए कि एक रिस्पिरेटरी वायरस है जो छींकने या खांसने से एक से दूसरे इंसान में आ जाता है, यानी ये हवा में ड्रॉपलेट्स के जरिए से आता है। ये ड्रॉपलेट्स लार या नाक बहने के साथ ही छींकने या खांसने से बन जाते हैं और फिर कई लोगों को संक्रमित कर सकते हैं। हालांकि शुरुआती जांच में यह भी सामने आया है कि नोवल कोरोना वायरस बिना किसी लक्षण के जाहिर हुए भी एक से दूसरे में जा रहा है। यानी एक व्यक्ति जो बिल्कुल स्वस्थ लग रहा है, जिसमें कोई भी लक्षण कोरोना वायरस से संबंधित नहीं दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उसके अंदर कोरोना वायरस प्रवेश कर चुका है जिसका उसे पता भी नहीं है, वो भी कई लोगों में इस वायरस को फैला सकता है। यही वजह है कि इस वायरस से मौत का आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है और इस पर काबू करना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि नोवल कोरोना वायरस बिना किसी लक्षण के दिखाए बगैर भी एक से दूसरे में प्रवेश कर रहा है। फिलहाल इस वायरस का कोई भी कारगर इलाज नहीं है और इसकी कोई वैक्सीन भी नहीं है। इसका सिर्फ सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट किया जा रहा है। जब जो लक्षण जाहिर होते हैं उसका इलाज किया जाता है, जैसे जुकाम का इलाज, खांसी या बुखार का इलाज, निमोनिया, फेफड़ों में इंफेक्शन होने पर उसका इलाज किया जाता है। इस तरह से मरीज में जो भी लक्षण होते हैं सिर्फ उसका इलाज कर दिया जाता है। इस कोरोना वायरस का कोई भी इलाज नहीं है। अगर किसी इंसान में कोरोना वायरस के लक्षण दिखाई दे तो उसे तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके इलाज के लिए किसी घरेलू नुस्खे यानी होम रेमेडीज का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। किसी भी गलत घरेलू उपाय से आपकी जान का जोखिम बढ़ जाएगा। कोरोना वायरस से बचाव के लिए आपको कुछ सावधानी रखनी चाहिए ताकि ये आपको ना हो और ये दूसरों में ना फैले। इसके लिए उन देशों की यात्रा ना करें जहां इसका प्रकोप है। अगर कोई इंसान खांस रहा है या छींक रहा है तो उससे कम से कम 1 मीटर से ज्यादा की दूरी बना के रखें और खांसते और छींकते वक्त मुंह या नाक पर कपड़ा जरूर रखें। अपने हाथ और उंगलियों से नाक और मुंह को बार बार ना छुएं, क्योंकि अगर कोरोना वायरस आपके हाथों के संपर्क में आया है तो वो आपके शरीर में प्रवेश कर जाएगा। और अपने हाथ अच्छे साबुन और पानी से धोएं या अल्कोहल बेस्ड हैंड रब से वॉश करें। सार्वजनिक स्थान जैसे पार्क, बस, ट्रेन आदि में बिना किसी वजह के लोगों से हाथ मिलाने से बचें। बीमार जानवरों से दूर रहें। एनिमल मार्केट में बिना वजह ना जाएं। जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो इस बात का ध्यान रखें कि कच्चा मीट बिल्कुल भी ना खाएं। जो लोग अंडा, मछली या मीट खाना चाहते हैं वो इन्हें बॉइलिंग लेवल तक पकाकर ही खाएं, क्योंकि कोरोना वायरस 60 से 70 डिग्री टेम्परेचर पर ही मर जाता है और बॉइलिंग लेवल 100 डिग्री टेम्परेचर पर होता है। ऐसा करने से आपका नॉनवेज खाना भी पूरी तरह सुरक्षित रहेगा। दूध भी पकाकर ही इस्तेमाल करें क्योंकि ये भी एनिमल सोर्स प्रोडक्ट है। फिलहाल ये वायरस चाइना से निकलकर दुनिया के काफी देशों में फैल चुका है
और दुनिया की बड़ी आबादी पर इसका खतरा बना हुआ है। भारत में काफी मरीज पॉजिटिव मिले हैं और काफी मरीज अभी संदिग्ध हैं। उनकी जांच और इलाज किया जा रहा है और इसके भारत में फैलने का खतरा लगातार बना हुआ है। अगर कोरोना वायरस का प्रकोप भारत में हुआ तो इसकी रफ्तार भारत में चीन से कई गुना ज्यादा भी हो सकती है और ये वायरस भारत में तेजी से एक दूसरे में फैल सकता है। क्योंकि भारत में लोग ज्यादा घनी आबादी में रहते हैं, इसलिए इसका प्रसार भारत में आसानी से हो सकता है और भारत में स्वास्थ्य सेवाओं का इंफ्रास्ट्रक्चर भी चीन की तुलना में कमजोर है। अब ईश्वर से यही प्रार्थना है कि यह वायरस भारत के स्थानीय नागरिकों में ना फैले। आप भी अपनी प्रार्थना या कोरोना वायरस से जुड़ी जानकारी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शुक्रिया। सो मच थैंक्स।